हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं आपका दोस्त कुलदीप आज आपके लिए लेकर आया हूं एक ये ब्लूटूथ स्पीकर है जिसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम ये आती है कि इसका चार्जिंग कनेक्टर जो है वो टूट चुका है। इसको खोलेंगे, देखेंगे इसके अंदर किस तरीके का चार्जिंग कनेक्टर मैं लगा सकता हूं। चार्जिंग कनेक्टर 4-5 प्रकार के इस समय मार्केट में आ रहे हैं। अगर देखेंगे यही वाला सोल्ड हो जाता है तो इसी को सोल्ड करेंगे, वरना दूसरा चार्जिंग जैक लगाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए हमें एक ये सिंपल स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ेगी और इसके चारों पेंच खोलने के बाद आप इसको सिंपल इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा और ओपन करने के बाद मैं इसमें देख पा रहा हूँ इसमें अलग से भी कुछ लगा हुआ है। इसका कवरिंग प्लेट, इसको में 4 स्क्रू लगे हैं जिनको भी मैं खोल लेता हूँ। और स्क्रू जो है खोलने के बाद इनको आराम से सुरक्षित जगह पे रखिएगा, वरना चार्जिंग स्क्रू ज़्यादातर खो जाने की वजह से बाद में बहुत प्रॉब्लम आती है। तो इन सबको साइड में रखते हैं स्क्रू। और प्लेट में एक और स्क्रू लगा हुआ है, इसको भी मैं खोल लेता हूँ। ये सारे स्क्रू खोलने के बाद इस तरीके से ये प्लेट बाहर हो गई है। इसका चार्जिंग जैक देख पा रहा हूँ मैं उखड़ चुका है, जो रिपेयर करने लायक नहीं है कि मैं इसको इसमें वापस सोल्ड कर सकूँ। आपको पास से दिखा देता हूँ, इसके सारे जैक टूट चुके हैं और ये वापस इसमें सोल्ड होने लायक तो नहीं लग रहा है। इसके लिए मैं एक अब जुगाड़ इस्तेमाल करूँगा। इसमें इस तरीके का एक चार्जिंग कनेक्टर फिट करूँगा मैं इस तरीके से। देखता हूँ इसको इसमें एक बार सेट करके। तो अगर आपका भी इस तरीके से चार्जिंग जैक उखड़ गया हो तो आप मेरी वीडियो की सहायता से इसको रीसोल्ड कर पाएंगे। यहाँ पर स्पेस अगर पर्याप्त ना मिले तो आप दूसरा भी जुगाड़ अपना सकते हैं कि एक अलग जगह पर होल करके और इस तरीके का एक चार्जिंग जैक सेट कर लें और 2 तार लाकर यहाँ पर आप जॉइंट कर सकते हैं। ये भी काम आप कर सकते हैं। तो देखते हैं, ये यहाँ पे स्पेस कम पड़ रहा है। अगर मैं लगाऊंगा तो इसके सर्किट से भी छेड़छाड़ होगी और इसके ऊपर कवरिंग प्लेट वगैरह बंद करने में भी प्रॉब्लम आएगी। तो मैं एक अलग से एक दूसरी जगह पे होल कर लूँगा और फिट करके वापस देखता हूँ। थोड़े तार बड़े कर लूँगा इस तरीके का। मैं इस 10 रुपए के चार्जिंग कनेक्टर का यूज़ करूँगा। सिंपल एक इसके बगल में होल कर लूँगा यहाँ पे ऊपर की तरफ। और चलिए करता जाता हूँ, आपको बताता जाता हूँ। ये इस तरीके से यहाँ पे ऐसे करके एक होल कर लेता हूँ और जब तक ये गर्म रहे उसी में इसको ऐसे करके लगा दीजिए। फेविक्विक हो तो आप ये फेविक्विक चारों तरफ से डाल दें तो ये इसी में ये अच्छे से चिपक जाएगा। और ये जब गरम गरम में ही इसको ऐसे फिट करेंगे तो ये काफ़ी अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा। मेरे पास ये सिलिकॉन का, तो मैं इसको चारों तरफ इस तरीके से इसमें लगा देता हूँ। आप इसकी जगह पर फेविक्विक भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मेरे पास है तो मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ। आप इसकी जगह फेविक्विक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फेविक्विक डालने के 2 फ़ायदे हैं। फेविक्विक बहुत जल्दी सूख जाता है और इस तरीके से इसको थोड़ी देर इंतज़ार करेंगे, उसके बाद इसके इतने तार लगभग इसको छील लेंगे। इसमें छीलने पर एक रेड कलर का वायर होगा वो पॉजिटिव होगा और जो अदर कलर होगा वो नेगेटिव होगा। इसको आप मल्टीमीटर ना भी हो तब भी आप का काम चल जाएगा। इसको चलिए इसको सोल्ड कर लेते हैं। थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। जब इस तरीके से आप होल करते हैं तो ये आगे से थोड़ा सा काला हो जाता है, तो इसको इस तरीके से घिस के और वापस आप
इस तरीके से इसमें थोड़ा थोड़ा आगे सोल्डिंग आयरन की मदद से इसको सोल्ड करने लेने से प्लेट में इसको सोल्ड करना थोड़ा आसान हो जाता है। और उस पॉजिटिव टर्मिनल आप जानते हैं कि जब ये कनेक्टर इस तरीके से लगा होता है तो इसके इस तरफ इस वाले पार्ट पे लास्ट वाले पॉइंट पे माइनस आता है और इसके इधर वाले पॉइंट पे पॉजिटिव आता है, जो आप इसमें देख पा रहे हैं। और या तो आप प्लेट को पास से जूम करके देख सकते हैं कि वो पॉजिटिव तार कहाँ पर गया हुआ है। मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे स्पेस है तो इसको यहीं पर सोल्ड कर दूँगा, या उसके आगे जो भी कैपेसिटर डायोड लगा होगा वहाँ पर उसको सोल्ड कर दूँगा। तो यहाँ पर जैसा कि मुझे स्पेस मिल रहा है यहीं पर मैं इसको सोल्ड कर देता हूँ। अच्छे से सोल्ड करने के बाद एक बार मैं इस पर चार्जर लगा के और चेक कर लूँगा। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं चार्जिंग लाइट जल रही है। अब इसको वापस जैसे खोला था वैसे ही बांध लेंगे। प्लेट को एक बार इसमें कस लेंगे और उसके बाद फिर से सोल्ड करेंगे, क्योंकि इसके तार थोड़े से टाइट होने की वजह से हो सकता है जब मैं इसको वापस कसूं तो लोड पड़ने की वजह से ये उखड़ जाए। इस वजह से मैं इसको ज़रा सा इसको कस लेता हूँ, पेंच लगा लेता हूँ, उसके बाद सोल्ड करके और इसको वापस बांध दूँगा। इसको कस लिया है। Bluetooth device is ready to pair. अगर आपको ये तार ले जाने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है तो आप थोड़ा सा इधर कट मार लेंगे कैया की मदद से ऐसे करके, जिससे आप आसानी से इधर से ये तार पास करवा सकते हैं। इसको जैसे खोला था वैसे ही सिंपल इसको बांध लेंगे। सारे बटने वगैरह चेक कर लेंगे, एक बार काम कर रही हैं कि नहीं, और एक बार चार्जिंग और चेक कर लेंगे। चार्जिंग एक बार और चेक कर लेंगे, चार्जिंग लाइट जल रही है। तो अब ये टूटने वाला नहीं है सिंपल तरीके से। और ऐसे ही आप अपना ब्लूटूथ रिपेयर कर सकते हैं, उसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है या शॉप पे ले जाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा जुगाड़ करना पड़ेगा आपको। और इसको जैसे आपने खोला था इसको वैसे ही सारे पेंच लगाकर बंद कर लेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए थोड़ा सा इंतज़ार करें। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।